क्या आपको पता है दुनिया का सबसे यूनिक बर्ड हमिंग बर्ड है, क्योंकि ये इकलौता ऐसा पक्षी है जो पीछे की तरफ भी उड़ सकता है। जी हाँ, बिल्कुल रिवर्स गियर। इसका विंग्स 1 सेकंड में 50 से 80 बार तक हिलते हैं और ये हवा में एक जगह रुक भी सकते हैं, बिल्कुल हेलीकॉप्टर की तरह। और सबसे शॉकिंग बात, ये जब फास्ट फ्लाई करते हैं तो इनका दिल 1 मिनट में 1000 से 1200 बार तक धड़कता है। मतलब इतना छोटा बर्ड लेकिन इतनी पावरफुल बॉडी। नेचर सच में नेक्स्ट लेवल इंजीनियर है। ऐसे और माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स के लिए फॉलो करिए।